भाइयों को। तो मैं गए थे भाई मंडी में, देखते हैं क्या रेट मंडी में आलू बिके। तो ये ब्लॉग दूसरा बनाएंगे, क्या रेट आलू बिकेंगे। तो मिलते हैं वीडियो में। तो हम जा रहे हैं अभी कुरावली मंडी में आलू लेके। चलो मंडी में मिलते हैं।
चुके हैं मंडी के गेट पर। बहुत पुरानी है, कटाएगा बहुत मंडी में काम चल रहा था, जब भी मंडी बंद नहीं हुई। कौन दिया ले चले पल्ली में है, माहौल में है, गाँव में है। मुल्ला जी की यहाँ पे बहुत ले जाए। गाड़ी लगा दें तब मिलते हैं। तो गैस गाड़ी लगाती है, देखते हैं कितनी देर में बिकेंगे गाड़ी। जैसे बिकेंगे तैसे तो आप लोगों को बताएंगे क्या रेट होते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर सब्सक्राइब भी करें।